एक ओंकार करता पुरख अजूनी सैभं आद सच जुगाद सच है भी सच गुरु खोसे भी सच किव सच और हुए किव कूड़े टुटे पा हुक्म रजाई चलना गुरु लिखिया तीसरा विश्व युद्ध की आहट और यूरोप बनेगा युद्ध का मैदान। हे मनुष्य, मैं ईश्वर पुत्र आदि श्री अरुण आपको सावधान करते हुए यह कहता हूं कि अप्रैल 2022 का महीना पूरे युग परिवर्तन के दशक में सबसे विशेष रहेगा। अप्रैल और मई महीने में ताइवान और चीन के बीच युद्ध होगा। वर्ष 2022 का अप्रैल, मई, जून और जुलाई यह महीना युग परिवर्तन के दशक में सबसे विशेष महत्वपूर्ण भूमिका निभाएगा। लेकिन 2023 से लेकर 2025 के बीच तक यूरोप तीसरा विश्व युद्ध का बहुत बड़ा मैदान बनेगा। वर्ष 2022 से 2025 युग परिवर्तन की सबसे पहली और सबसे तेज दस्तक होगा। पश्चिमी देशों के लिए वर्ष 2023 से 2025 बहुत ही घातक है। यदि 4 महीना अप्रैल, मई, जून और जुलाई में युद्ध की गतिविधियां धीमी रहेगी तो यूरोप में तीसरा विश्व युद्ध की आहट सुनने में डिले होगा। लेकिन यह युद्ध होना निश्चित है। जैसे ही यह खतरा टलेगा वैसे ही बारी आएगी अमेरिका की। लेकिन विश्व युद्ध फिर भी नहीं होगा। क्यों? इसका कारण यह है कि जब तक युद्ध में भारत शामिल नहीं होगा तब तक विश्व युद्ध नहीं कहा जाएगा। अभी भारत युद्ध से बचता रहेगा। सबसे अंत में भारत युद्ध में शामिल होगा, अर्थात भारत की एंट्री युद्ध में सबसे लास्ट में होगा। वर्ष 2025 तक अमेरिका सुरक्षित है। अभी अमेरिका में कुछ भी नहीं होगा। हे मनुष्य, वर्ष 2022 से वर्ष 2029 तक का पूरा दशक है युग परिवर्तन का। वर्ष 2020 में पूरी दुनिया को थमते हुए आपने देखा। वर्ष 2021 में कोरोना के दूसरी लहर का कहर को आप लोगों ने झेला। वर्ष 2022 के आधी फरवरी के बाद लोगों ने महसूस किया कि युद्ध का खतरा क्या होता है और 2022 में रूस और यूक्रेन युद्ध का परिणाम लोग झेल रहे हैं। वर्ष 2022 का 4 महीना अप्रैल, मई, जून और जुलाई में युद्ध की जो गतिविधियां होगी उसका असर आधी जनवरी 2023 में देखने को मिलेगा। लेकिन क्या युद्ध की ये बातें सिर्फ रूस तथा यूक्रेन तक ही सीमित है? नहीं, युग परिवर्तन या बदलाव का एक लंबा समय है। यूरोप ही बनेगा युद्ध का मैदान, जिसकी भनक अप्रैल 2022 से ही सुनाई देने लगेगी। हे मनुष्य, आप कभी भी यह मत समझना कि रूस यूक्रेन युद्ध में रूस कमजोर पड़ गया। अब जो भी युद्ध वाली परिस्थितियां बनेगी उसमें रूस स्ट्रॉन्गर होगा। रूस के पास लड़ाकू हथियार का भंडार है। यदि आने वाले कुछ महीनों में
एटम बम का प्रयोग किसी ने कर दिया तो यूरोप को कोई नहीं बचा पाएगा। वर्ष 2023 से 2025 के बीच तबाही का बहुत बड़ा रूप यूरोप में दिखेगा, जो यूक्रेन से भी बहुत बड़ा होगा। इसीलिए रूस और यूरोपियन कंट्री शिक्षा, नौकरी अथवा व्यापार के लिए नहीं जाइए। तथास्तु, अर्थात ऐसा ही हो।